إن الحمد لله، إن الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أو كما قال عليه الصلاة والتسليم. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الف لام ميم، ذلك الكتاب لا ريب فيه، هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. صدق الله العظيم. تمام قسم کی حمد و ثنا، تعریف، کبریائی، بڑائی اسے اللہ وحدہ لا شریک کے لیے لائق اور زیبا ہے، جو ساری کائنات کا خالق، مالک، میرا اور آپ کا مربی ہے. اسی اللہ کے لیے ساری تعریفیں ہیں، جو غفور ہے، غفار ہے، کریم ہے، ستار ہے. اسی پیارے اللہ کے لیے خوب خوب تعریفیں ہوں، جس نے ہزارہا کروڑہا مخلوقات پیدا کرنے کے بعد ان میں ہمارا شمار ایک عظیم مخلوق انسانوں میں کیا، اور پھر ہزارہا کروڑا انسانوں میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں ایک عظیم امت، امت محمد ہم پیدا کیا. ایسے پیارے اللہ کے لیے خوب خوب تعریفیں ہوں. بعد اس کے آپ کے اور میرے آقا، دو جہاں کے سردار، سردار الانبیاء احمد مجتبی، محمد مصطفی، نبی کریم حضرت محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم پر کروڑہا کروڑ انگنت بے شمار درود و سلام. اتنے درود و سلام و پیارے آقا پر جتنے آسمان کے سیارے اور ستارے ہیں، اتنے درود و سلام و پیارے آقا پر جتنے اس ساری کائنات کے پیڑ پودوں کے پتے ہیں، اتنے درود و سلام و نبی کریم حضرت محمد مصطفیٰ پر جتنے ریگستان کے ریت کے ذرات ہیں. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. بعد اس حمد و ثنا اور درد و سلام کے، عزیز اور پیارے بچوں بالخصوص اور اساتذہ کرام اور میرے دینی اور ملی بھائیوں اور حاضرین جمعہ، میں نے آپ کے آگے ابتدائی طور پر، تمہیدی طور پر قرآن مجید کی چند آیتوں کے میں نے تلاوت کی، اور یہ آیتیں بڑی مشہور، بڑی معروف آیتیں ہیں. ہر عام و خاص ان آیتوں کو جانتا ہے، یہاں تک کہ غالباً ہر بچے کو کم سے کم اس کی تلاوت کا علم ہوگا. اور وہ آیتیں ہیں قرآن مجید کا سورہ نمبر 2. جیسے ہم قرآن مجید کھولتے ہیں تو سب سے پہلا جو سورہ ملتا ہے، سب سے پہلی جو سورت ملتی ہے وہ سورہ فاتحہ ہے. اس کے بعد کا جو سورہ ہے وہ ہے سورہ البقرہ، سورہ بقرہ سورہ نمبر 2. اس کی بالکل ابتدائی آیتوں کی میں نے تلاوت کی، غالباً آیت نمبر 1, 2, اور 3 آیتوں کی میں نے تلاوت کی. آج اس خطبہ جمعہ میں اور اس بیان جمعہ میں ہم جن باتوں کو نصیحت کے طور پر حاصل کرنے والے ہیں وہ انہی آیات کے زیر ضمن ہیں. اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں سورہ بقرہ کی آیت نمبر 1, 2, اور 3 میں فرمایا، بڑی اہم آیتیں ہیں، ہمارے دل و دماغ کو ایمان کی روشنی سے روشن کرنے والے ہیں،
الف لام میم، ان کو جس کی میں نے تلاوت کی ہے ان کو حرف مقطعات کہتے ہیں، حرف مقطعات۔ کیوں انہیں حرف مقطعات کہا جاتا ہے؟ کیونکہ مقطعات کے معنی ہے قطع یقطعو، یعنی کاٹنے کے ہیں، کاٹنے کے ہیں۔ انہیں جب بھی پڑھا جائے گا تو کاٹ کاٹ کر پڑھا جائے گا، ایک ساتھ ملا کر پڑھنا غلط ہے۔ الف الگ پڑھیں گے، لام الگ پڑھیں گے، میم الگ پڑھیں گے، الف لام میم، تبھی جا کے اس کا ثواب ملے گا، تبھی جا کے قرآن کی تلاوت کرنے کا شرف حاصل ہوگا۔ اگر کوئی شخص الف لام میم پڑھنے کے بجائے علم اگر بول دیا، ایسا جو موٹا موٹا جو اردو جانتے ہیں، علم اگر پڑھ لیں گے تو غلط، بجائے ثواب ملنے کے گناہ بھی مل سکتا۔ کیوں؟ وہ علم نہیں ہے، وہ الف لام میم الگ الگ پڑھنا ہے، کیونکہ ان کا کام ہی الگ الگ پڑھنا، کیونکہ وہ حرف مقطعات ہے۔ مقطعات مطلب الگ الگ پڑھے جانے والے حرف۔ اس سے ایک بات یہ معلوم ہوئی کہ اگر بچہ اپنے گھر کی مسجد میں یا کسی خالامہ کے پاس یا کسی مولانا کے پاس عربی پڑھنے جا رہا ہے، قرآن پڑھنے جا رہا ہے، تو بولنا چاہیے کہ وہ عربی پڑھنے جا رہا ہے، قرآن پڑھنے جا رہا ہے، علم پڑھنے جا رہا ہے یہ نہیں بولنا چاہیے۔ کیوں؟ دیکھو علم لفظ ہے ہی نہیں، وہ وہ الف لام میم الگ الگ ہے۔ حرف مقطعات قرآن مجید میں بہت سارے حرف مقطعات ہیں، بہت سارے ہیں، الف لام میم، الف لام را، الف لام میم، عین صاد، اسی طرح طہ، یاسین، یہ سب کیا ہے؟ حرف مقطعات۔ ان کا معنی اور مطلب اللہ کے علاوہ، اللہ کی ذات کے علاوہ کوئی نہیں جانتا۔ ان کا معنی اور مطلب، ان کا مفہوم، ان کا میننگ، ان کا ٹرانسلیشن اللہ کے علاوہ کوئی نہیں جانتا، یہاں تک کہ میرے اور آپ کے آقا نبی کریم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم بھی اس کا معنی مطلب نہیں جانتے تھے۔ یہی وجہ ہے دنیا بھر کی ساری قرآن اگر اٹھا کر دیکھ لے، الف لام میم کے نیچے کوئی ترجمہ، کوئی ٹرانسلیشن، کوئی میننگ نہیں ہوتا، بلکہ اس کے بجائے الف لام میم لکھا ہوا ہوتا ہے، کیونکہ اس کا کوئی معنی مطلب اللہ نے ہمیں نہیں بتلایا۔ جب اللہ نے اس کا معنی مطلب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں بتلایا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو نہیں بتلایا، صحابہ نے تابعین کو، تابعین نے تبع تابعین کو، اور ان کے بعد جتنے بھی لوگ آئے انہوں نے نہیں بتلایا، تو ہمیں بھی یہ جرأت، یہ ہمت نہیں کرنی چاہیے کہ اس کا معنی مطلب کیا ہو سکتا۔ جیسے بعض لوگ بولتے ہیں طہ کا مطلب یہ ہوتا، یاسین کا مطلب وہ ہوتا، یہ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام، وہ تو ان کا نام، یہ تو ان کا نام، اس کا مطلب یہ ہوتا، ایسا نہیں کرنا ہے۔ کیوں؟ کیونکہ حرف مقطعات ہے، یہ الگ الگ پڑھے جانے والے حرف ہے، ان کا معنی اور مطلب اللہ کے علاوہ کوئی نہیں جانتا۔ یہی عقیدہ اہل السنہ والجماعہ کا عقیدہ ہے۔ اہل السنہ والجماعہ، سنیوں کا عقیدہ کیا ہے؟ سنی مطلب جو سنت پہ عمل کرنے والے، سنی مطلب سنت پہ عمل کرنے والوں کا یہی عقیدہ ہے۔ اگر آپ سنی کا مطلب سمجھ رہے ہیں سن سن کر عمل کرنے والے، یہ بات غلط ہے۔ بعض لوگوں نے غلطی سے یہ غلط بات پھیلا دی، غلطی سے غلط بات پھیلا دی، سن سن کر، نہیں بھائی، سن سن کے کیسا علم حاصل کرنا سننے کا نام نہیں ہے۔ اگر سننے کا نام ہوتا تو آج یہاں جتنے طلباء بیٹھے ہوئے ہیں، اسٹوڈنٹ بیٹھے ہوئے ہیں، انہیں تو کوئی کتابیں دینی نہیں چاہیے، دینی نہیں چاہیے۔ اگر علم صرف دل سے دل کو اگر پھیلتا تو انہیں کتاب نہیں دینا چاہیے، بس انہیں قصے کہانیاں سنا کر ساتویں کا، آٹھویں کا، دسویں کا ایگزام دلوانا چاہیے، لیکن ایسا نہیں ہوتا ہے، پڑھایا جاتا ہے، کتابیں دی جاتی ہیں۔ کیوں کتابیں دی جاتی ہیں؟ اس لیے کیونکہ اللہ تبارک تعالیٰ نے اس امت کی رہبری کے لیے بھی ایسے ہی خیالی اور ہوا میں باتیں اللہ نے نازل نہیں کیا، بلکہ باقاعدہ ایک کتاب اللہ نے نازل کیا۔ کیا نازل کیا؟ کتاب۔ کیوں؟ کتاب سب سے بہترین ذریعہ ہوتا ہے علم کا،
इल्म कहां से हासिल होना चाहिए? किताब से। और कुरान मजीद सबसे बेहतरीन किताब है। यही वजह है कि जो इल्म, जो बातें किताब से मालूम होती है उसे इल्म कहते हैं, जो बातें कानों से सुनकर मालूम होती है उन्हें इंफॉर्मेशन कहते हैं। वो सिर्फ मालूमात है, मालूमात सही भी हो सकते हैं, गलत भी हो सकते हैं, मगर जो चीज आप पढ़ो उसको क्या कहते हैं? इल्म। अल्लाह तबारक तआला ने कुरान मजीद को किताबी शक्ल में नाजिल किया ताकि ये ता कयामत तक ये किताब बाकी रहे। यही वजह है कि आगे वाली आयत में, आयत नंबर 2 में अल्लाह ने क्या कहा? ज़ालिकल किताबु ला रैबा फीह, ज़ालिकल किताबु ला रैबा फीह, ये वो किताब है जिसमें कोई शक नहीं। कुरान मजीद को अल्लाह ने क्या कहा? किताब। इल्म कैसे हासिल होना? किताबों से। हुर्फ मुकत्ता तो बात चल रही थी, हुर्फ मुकत्ता इनका माना मतलब अल्लाह के अलावा कोई नहीं जानता, इनकी फजीलत क्या है? आज चंद बातें हमारे अकीदे, हमारे ईमान से जुड़ी हुई बातें मैं आज आपके आगे रख रहा हूं। इनका माना मतलब तो मालूम होगा कि अल्लाह के अलावा कोई नहीं जानता, इनकी फजीलत क्या है? इनकी फजीलत ज्यादा से ज्यादा जो हो सकती है वो है कि ये कुरान के अल्फाज है। यही खुद फजीलत बहुत भारी चीज है, बहुत बड़ी चीज है। अलीफ लाम मीम, अलीफ लाम रा, ताहा, यासीन, ये जो हुर्फ मुकत्तात है ये कुरान मजीद के अल्फाज है, ये इनकी फजीलत है। एक एक हर्फ के पढ़ने पर 10-10 नेकियां मिलती हैं। अगर कोई शख्स अलीफ लाम मीम कुरान की तिलावत करते हुए अगर कहे तो उसको 30 नेकियां मिलेंगी। आप सल्लम ने सुना तिरमदी हदीस में कहा कि कुरान के एक एक हर्फ पर 10-10 नेकियां मिलेंगी। और आप सल्लम ने कहा अलीफ लाम मीम, मैं ये नहीं कहता कि ये एक हर्फ है, ये एक लफ्ज है, मैं नहीं कहता, बल्कि अलीफ एक हर्फ है, लाम एक हर्फ है, मीम एक हर्फ है। इस तरह अलीफ लाम मीम कहने पर 30 नेकियां मिलेंगी। ज़ालिकल किताबु ला रैब फी, एक एक हर्फ पर, एक एक अल्फाबेट पर, एक एक हुर्फ तहजी पर 10-10 नेकियां मिलेंगी। तो अलीफ लाम मीम कहने पर आपको नेकियां मिलती है। इसकी फजीलत क्या है? ये कुरान के अल्फाज है। ज्यादा ज्यादा फजीलत इसकी यही है कि ये कुरान के अल्फाज है। इसके अलावा गैर जरूरी, गैर मुस्तनद, अनऑथेंटिक, गैर साबित शुदा बातें इसके ताल्लुक से बयान करना ये बिल्कुल मुनासिब नहीं है। जैसा खाली अलीफ लाम मीम को घूर के देखो तो तुम्हारी किस्मत चमक जाएंगी, हुर्फ मुकत्तात को सर पे रख लो, इसकी टोपी बना लो तो दिमाग खुल जाएगा, किताबें पढ़ने की जरूरत नहीं है। अलीफ लाम मीम, ताहा, यासीन, हा? इनको खाली जुबान से एक बार शक्कर डाल के चाट लो, तुम्हारा तोतलापन दूर हो जाएगा। ये सारी बातें बिल्कुल मुनासिब नहीं है। अलीफ लाम मीम या इस किस्म के जो हुर्फ मुकत्तात है जिनका माना मतलब अल्लाह के अलावा कोई नहीं जानता, इससे ऐसी कोई बरकतें नहीं मिलने वाली है, क्योंकि नबी ने ऐसी कोई बरकतें हमें नहीं बतलाई। हमें कहा कि इसकी तिलावत करो, इस पर सवाब मिलेगा। जब अगर ये बरकतें नहीं मिलती, नहीं मिलेंगी, तो ये चीज कहां से आई कि हुर्फ मुकत्तात की एक तख्ती बना दी गई, हर घर में, हर दुकान में, हर मकान में रखा गया, बोले खाली देखो बस। खाली क्या करने का? घूर के देखने का। घूर के देखते ही ना दुकान पे जादू होगा, ना मकान पे जादू होगा, और गैब से रिस्क आएगा। ये अल्लाह के नबी ने हमें हुर्फ मुकत्तात से फायदा उठाना ऐसे नहीं सिखाया। हुर्फ मुकत्तात की फजीलत क्या है? ये अल्लाह की किताब के अल्फाज है, इन्हें पढ़ने पर अजर और सवाब मिलता है, नेकियां मिलती है। आइए आयत नंबर 2 की तरफ बढ़ते हैं। ज़ालिकल किताबु ला रैब फीह, जो लोग मोटी मोटी अरबी जानते हैं उन्हें इस बात का इल्म होगा कि ज़ालिक के माने दैट के है, यानी वो। जब हम कुरान हाथ में लेकर पढ़ते हैं तो हम पढ़ रहे हैं वो किताब जिसमें कोई शक नहीं। हम बोलेंगे वो किताब कौन सी, तो हमारे हाथ में है, कौन सी किताब है जिसमें शक नहीं है? अल्लाह का वो किताब। क्यों वो किताब? क्योंकि कुरान मजीद एक साथ नाजिल नहीं हुआ। नबी मोहतरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 40 साल की उम्र में नबी बनाए गए। पहली वही गारे हिरा में ये कहकर अल्लाह ने नाजिल किया, एक तौरा,
पढ़ो, पढ़ना लिखना सीखो, अनपढ़ मत रहो। कुरान कह रहा है एक तोरा बिस्मि रब्बिकल्लज़ी खलक, पढ़ो अपने रब के नाम से जिसने तुम्हें पैदा किया। देखिए इस्लाम भी कुरान भी सबसे पहली जो तालीम देता है वो क्या है, अंगोटा छाप मत रहो, पढ़ना लिखना सीखो। जॉब करना, ड्यूटी करना, नौकरी करना, दसवीं तक पढ़े तो 10,000 रुपए, बारहवीं तक पढ़े तो 12,000 रुपए तनख्वाह, जितना ज्यादा पढ़ेंगे उतनी ज्यादा तनख्वाह और पेमेंट रहना, ये सोच गलत है। आप भले ही ऑटो ड्राइवर होंगे, आप भले ही बस ड्राइवर होंगे, आप भले ही लकड़ी फोड़ने वाले होंगे, आप भले ही हो सकता है गटर साफ करने वाले होंगे, लेकिन पढ़ना आना जरूरी है, क्योंकि सबसे पहली वही जो अल्लाह ने नाजिल की वो क्या है, एक और पढ़ना सीखो, पढ़ो। नबी को भी अल्लाह ने सबसे पहले क्या कहा, ऐ नबी पढ़ो। पढ़ने के अल्लाह तआला ने किताब भी नाजिल किया ताकि लोग कयामत तक इस कुरान को पढ़ते रहे और इससे मुस्तफीज होते रहे, फायदा उठाते रहे, फैजयाब होते रहे। अब सवाल है जालिक क्यों कहा अल्लाह ने, वो किताब जिसमें कोई शक नहीं, क्यों कहा, क्योंकि ये किताब 40 साल की उम्र में आप सल्लम की जब 40 साल की उम्र थी नबी बनाए गए, उस वक्त एक आयत दो आयत, कभी एक रुकू, कभी एक पूरा सूरा छोटा है तो अल्लाह नाजिल करता गया, और 23 साल तक लगातार ये कुरान नाजिल होता रहा। आप सल्लम की जब उम्र 63 साल की हुई तो आप सल्लम इस दराए फानी, इस सराए फानी से कुछ कर गए। 23 साल तक कुरान आहिस्ता आहिस्ता नाजिल हो रहा था। कहां से नाजिल हो रहा था, अल्लाह तबारक ताला ने इस कुरान को लूहे महफूज से निकाल कर ये जो सातवां आसमान, यानी कि हमारे हिसाब से जो पहला आसमान है, इस पहले आसमान पर अल्लाह ने इसको लाकर रख दिया। वहां से थोड़ा थोड़ा नाजिल हो रहा था, तो जब हम कुरान पढ़ते रहे हैं या कुरान जब नाजिल हो रहा था तो इशारा किस तरफ था, वो कुरान जिसमें कोई शक नहीं, अभी पूरी तरह नाजिल नहीं हुआ था ना, पूरा कुरान मुकम्मल नहीं हुआ था। शबे कदर की रात में जो रमजान में आती है, अल्लाह ने कुरान को मुकम्मल कर दिया। शबे कदर जो रमजान में आते हैं इसमें अल्लाह ने कुरान को मुकम्मल कर दिया 23 साल के बाद। इसलिए अब अक्सर कुरानों में जो तर्जुमा मिलेगा आपको, क्या मिलेगा, ट्रांसलेशन जो मिलेगा क्या मिलेगा, ज़ालिकल किताबु ला रैब फी का मतलब ये वो किताब है, यानी दिस इज द बुक दैट हैज नो डाउट, दिस भी आ गया दैट भी आ गया, दिस इज द बुक दैट हैज नो डाउट, ये वो किताब है जिसमें कोई शक नहीं, ये भी आ गया वो भी आ, क्यों, असल में तो वही से नाजिल हुई अल्लाह की तरफ से, इसलिए वो किताब हमारे हाथ में आ गई, ये मुसलमानों का शर्फ है अल्लाह ने दे दिया, अब हमारे हाथ में आ गई, इसलिए ये किताब जिसमें शक नहीं। आज हम बोल सकते हैं पूरे कॉन्फिडेंस के साथ, पूरे ईमान के साथ, हमारी कुरान जो हमारे हाथ में किताबी शक्ल में 1450 साल हो गए, इसमें कोई फर्क कोई रद्द बदल नहीं आया। माना और मतलब का तो छोड़ो, कोई जेर जबर का भी कोई फर्क नहीं आया। दुनिया के किसी भी कोने में जाओ, कुरान मजीद की तिलावत तक ज्यादातर एक जैसी होती है, इल्ला ये इक्तिरात के तजवीद के अलग अलग अइम्मा है उनके हिसाब से अलग अलग तरीका हो सकता है, लेकिन जेर जबर का भी इसमें कोई फर्क नहीं है। ज़ालिकल किताबु ला रैब फी हुदल लिल मुत्तकीन, आयत नंबर 2 के अंदर अल्लाह तआला ने एक बड़ी जबरदस्त राज पर से एक पर्दा उठा रहा, जबरदस्त राज पर से, हुदल लिल मुत्तकीन, ये किताब जिसमें कोई शक ही नहीं है, जिसमें कोई डाउट नहीं है, जिसमें कोई गलती नहीं है, जिसमें कोई नुक्स नहीं है, क्योंकि इंसान अगर लिखेगा तो गलती होगी, ये तो खालिक कायनात की तरफ से नाजिल हुई है, इसमें कोई शक और शुबा कैसे हो सकता, इसमें कोई नुक्स कोई गलती कैसे हो सकती, इसमें मिस्टेक कैसे हो सकती, नहीं हो सकती, क्योंकि ये खालिक कायनात रब जुल जलाल की तरफ से नाजिल हुई किताब है। ये क्या करती है, इसका काम क्या है, इस किताब का गाइड करना, रहबरी करना, रहनुमाई करना, रास्ता दिखा रहे, इस किताब का नाम है हुदा। हुदा कहते हैं ये किताब हिदायत देने वाली किताब है, दिलों को दिमागों को खोलने वाली किताब है, जिंदगियों में रोशनी लाने वाली किताब है, अंधेरे अंधेरे और मुरझाए हुए
इंसानों के अंदर रोशनी और खुलापन और अच्छी सोच मस्बत पहलू लाने वाली किताब है, सही रहबरी करने वाली किताब है। तब इतनी जबरदस्त किताब है तो आज भी मुसलमान अंधेरे में क्यों है, सवाल है ना। इतनी जबरदस्त किताब है तो आज भी मुसलमान अंधेरे में क्यों है, हर कोई परेशान क्यों है और हर जगह गाजर मूली की तरह क्यों काटा जा रहा, कोई इसकी इज्जत नहीं है क्यों। अल्लाह कहता है हुदल लिल मुत्तकीन, क्योंकि ये मुत्तकियों को हिदायत देती है। शर्त क्या है, किसको हिदायत देती है, किसको रास्ता बतलाती है, किसकी जिंदगी में रोशनी लाती है, जो मुत्तकी है, परहेजगार है। अब मुत्तकी का माना और मतलब हमें जो बतलाया गया बचपन से वो क्या है, गुनाह से बचना, गुनाह से बचना, गुनाह। हाँ, सही है, बिल्कुल सही है, दुरुस्त है, लेकिन ये आधी डेफिनेशन है, ये आधी डेफिनेशन है, आधा तारुफ है, ये इसकी सिर्फ आधी तारीफ है। पूरी तारीफ क्या है, पूरी तारीफ ये कि गुनाह से बचना जिस तरह ये तकवा है, उसी तरह नेकियां करना भी तकवा है, नेकियां करना भी तकवा है। यानी एक शख्स अगर गुनाह से बचे तो गोया कि वो मुत्तकी, और एक शख्स सुबह 5 बजे 6 बजे सर्दी में उठ के वजू बनाए और मस्जिद की तरफ जाए, वो भी आग बंद करके गारंटी के साथ मुत्तकी। बस शरीयत के तकाजे के तहत गलतियां हो रही उससे, लेकिन जिस तरीके से वो नमाज की पाबंदी कर रहा है, जिस तरह वो नेकियां कर रहा है, सत्कार खैरात कर रहा है, वो कौन है, मुत्तकी। नेकियां करना भी तकवा है, गुनाहों से बचना भी तकवा है। अगर ये सही तारीफ, सही तारुफ अगर हमें मालूम हो जाए तो हम ये नहीं समझेंगे कि गुनाह से बचना तकवा, तो हम नेकी करेंगे, नमाज को जाएंगे, रोजे रखेंगे, तो हम बोलेंगे हम भी मुत्तकी हो गया, हम भी ठीक है। बशरियत के तकाजे के तहत गलतियां होंगी, गलतियों को बाजू रखो, तौबा करते रहो, अस्तगफार करते रहो, माफी मांगते रहो, मगर सीधा सच्चा रास्ता नेकियों वाला वो मत छोड़ो, उस पर चलते रहो। 5 वक्त की नमाज फर्ज है। आज मैं बहुत सारी नसीहतें सबके हिसाब से बयान कर रहा हूं, बच्चों के हिसाब से भी, बड़ों के हिसाब से भी। दिन में 5 वक्त की नमाज अल्लाह ने फर्ज की है, बेशक 5 वक्त की नमाज पढ़ना ही है, गलती से इंसान होने की वजह से जिस दिन एक छूट गई तो क्या चारों का डुम्बा मारना जरूरी है। यही अगर तुम्हारे स्कूल के बच्चे एक काम करे, एक पीरियड छूट गया तो उसने पूरी छुट्टी कर ली है, तो बोलते बेटा एक छुट्टी थी तो एक टीचर से माफी मांग लेना था, आगे की क्लास कंटिन्यू करना था, बोलेंगे नहीं बोलेंगे। फिर हमारा मामला अल्लाह के साथ क्यों नहीं है, फजर को नहीं उठे तो जोहर को जाने का ही नहीं, क्यों हाथ उठा, मैं फजर को नहीं उठाना, जोर में नहीं गए असर में नहीं जाने का। जिस दिन 2 टाइम की नमाज हो गई उसे आज मैं नमाज पढ़ लिया, अरे 2 वक्त की पढ़ा भाई, 5 वक्त की नमाज फर्ज है। खैर मेरी निगाह में बड़ा छोटा इंसान हूं, अगर आज के दौर में कोई 2 वक्त 3 वक्त पढ़ते पढ़ते 5 वक्त की तरफ जा रहा है तो वो भी काबिल तारीफ है, कुछ तो कर रहा है। बोलते हैं ना कहावत, नहीं मामू से नट्टा मामू अच्छा, कुछ नहीं पढ़ने से तो बेहतर है 2 वक्त पढ़ो, 3 वक्त पढ़ो, 5 वक्त, ऐसा करते करते 5 वक्त तक पहुंचेंगे, छोड़ देंगे तो शैतान दूर की गुमराह में ले जाके अंधेरे गड़े में डाल देगा, फिर न दीन समझ में आएगा न दुनिया समझ में आएगी। आज कईयों लोग हैं जो नमाजों से दूर, दीनदारी से दूर, कमाते बहुत कुछ है, बसता कुछ नहीं है उनके पास, बेबरकती है। बरकत किसको बोलते हैं, मोटी मिसाल देता हूं, अल्लाह ने हलाल जानवर में इतनी बरकत रखा, इतनी बरकत रखा, इतनी बरकत रखा, हर साल बकरे मुर्गियां जो हलाल है, गाय बैल हर साल जुबा किए जाते, हर साल भीड़ की भीड़ रहती है उनकी, रेवड़ के रेवड़ रहते। वही अल्लाह ने जिस जानवर को हराम किया, खिंजीर सुअर, हालांकि एक टाइम में कभी 15-15 बच्चे दे सकता हो लेकिन नजर नहीं आएंगे आपको, यह हराम चीज में बेबरकती, हलाल में इतनी बरकत, जितना खाएंगे उतना बढ़ता जाएगा। आप सल्लम ने कहा, सही बुखारी की हदीस, इंसान कहता है मेरा माल मेरा माल, अरे माल तेरा वो नहीं है जो तू छोड़कर जाए, तेरा माल है जो कुछ तू खाए, जो कुछ तू पहने, जी भर के खाओ, अल्लाह ने दिया है तो जी भर के पहनो, पहनो पहनाओ, खाओ खिलाओ अपने बी बच्चों को, बाद में मरने के बाद जो बचने वाला है दूसरों का बचने वाला है।
ये हलाल है, जी भर के खाने से इसमें बरकत होगी। जितना कंजूसी करेंगे उतना ये सुकड़ता जाता है। हुदा लिल मुत्तकीन, ये हिदायत करने वाली किताब है, हिदायत करने वाली किताब है। किन लोगों को? जो मुत्तकी है, जो परहेजगार है, जो अल्लाह से डरने वाले हैं। अब एक बड़ा अहम मसला हल करके अपनी बात खत्म करूंगा इंशाअल्लाह। इसके बाद वाली जो आयत है, अल्लाह मुझे तौफीक दे, जिंदा रखे, आपको तौफीक दे यहाँ आने की और जिंदा रखे इंशाअल्लाह। अगली जो तीसरी आयत है इंशाअल्लाह अगले जुमा में, अगले खुतबे हम देखेंगे। अब पहले आयत नंबर दो को ही समझ लेते हैं। हुदा लिल मुत्तकीन, ये किताब हिदायत करती है मुत्तकियों को, अल्लाह से डरने वालों को। अब सवाल यह है कि क्या हम मुत्तकी नहीं है? क्या हम परहेजगार नहीं है? फिर कुरान से हमें हिदायत क्यों नहीं मिल रही? कुरान से हमें हिदायत क्यों नहीं मिल रही? क्या मुसलमान नमाज नहीं पढ़ रहे? क्या मुसलमान रोजे नहीं रख रहे? मुसलमान तो नेकियां कर रहे हैं, गुनाहों से भी बच रहे हैं, फिर क्यों इन्हें कुरान से हिदायत नहीं मिलती? एक मिसाल बयान करता हूं। एक दोस्त फॉरेन गया पढ़ने के लिए, कहां गया? अमेरिका। वहां पे उसका एक और दोस्त मिला चाइना का, चीन का। दोनों एक रूममेट थे, एक रूम में रहते थे, दोनों ने पढ़ाई की, दोनों में बड़ी गहरी दोस्ती हो गई। लेकिन जब तक वो रहे, ना इसको हिंदी आई ना इसकी इसकी चाइना जुबान आई, दोनों कुछ नहीं आता। आ गया हिंदुस्तान वाला, हिंदुस्तान को आ गया। आ जाने के बाद 4-6 महीने के बाद उसके दोस्त का खत आया, उसके दोस्त का खत आया, चूंकि हिंदी आती नहीं थी, हाँ, और इंटरनेट भी शायद नहीं होगा, गूगल महाराज, गूगल बाबा, ये तो हर चीज का ट्रांसलेशन हो जाता। उसने क्या किया, चाइना जुबान में एक खत लिख के भेज दिया। जैसे दोस्त के पास आया, दोस्त से बड़ी मोहब्बत थी, दोस्त से बड़ी मोहब्बत थी। जैसे ही उस खत को देखा, खुशी के मारे फूले नहीं समाया, दिल गार्डन गार्डन हो गया उसका, बाग बाग हो गया, और चूमने लगा खत को, चाटने लगा, और आंखों से लगाया, सीने से लगाया तो ठंडक मिली, फिर सर पे लगाया, क्या जबरदस्त खत है मेरा दोस्त का। फिर खुशी के बारे पूरे गांव में दौड़ने लगा, देखो मेरे दोस्त ने मुझे खत लिखा, देखो मेरे दोस्त ने मुझे खत लिखा, हर एक को दिखा रहा और खुशियां मना रहा। कुछ दिन मामला चला, इत्तेफाक से एक बुजुर्ग थे उनके पास से गुजर हुआ, बोला देखो बुजुर्ग, अल्लाह के वली देखो, मेरे दोस्त ने मेरे नाम से खत भेजा। बुजुर्ग ने यूं देखा, बोला बेटा बहुत दिन से तुम्हारी ये खबरें सुनते आ रहा हूं, हर एक को पकड़ पकड़ के दोस्त का खत आया तो खुशी खुशी सबको सुना रहे, कभी मालूम किया खत में क्या है? बोला बुजुर्ग ये जुबान तो मेरे को आती नहीं है, मगर ये तो चाइना में लिखा उसने। अरे अल्लाह के बंदे, भले मालूम तो कर क्या लिखा उसने, क्या कहना चाह रहा, मैसेज क्या है उसका, क्या खबर देना चाह रहा। तो सर खुजाया, सोचा ये बात तो सही है, जबरदस्ती का 8 दिन लंगूर के जैसा खुशियां मना रहा मैं, उछल कूद कर रहा पूरे गांव में, चलो एक काम करते हैं, किसी जानकार से जिसे हिंदी भी आती हो, चाइना भी आती हो, चाइनीज भी आती हो, उसे जाकर मिलता हूं। बड़ी मुश्किल से ढूंढा, एक को बताया, उसने ट्रांसलेशन करना शुरू किया, तर्जुमा करना शुरू किया, कहा मेरे प्यारे दोस्त, तुम्हारी बड़ी मुझे याद आती है, वो दिन मुझे बड़े याद आते हैं जो हमने अमेरिका में गुजारे, बड़े हंसी पल थे, लेकिन मैं बाकायदा बार बार ये सोचता रहा कि तुमसे रابطہ कायम करूं, मगर ऐसा कोई मामला, ऐसा कोई वक्त नहीं आया कि मैं तुम्हें कोई खत लिखूं, मगर आज मुझे मजबूरन ये खत लिखना पड़ रहा है, क्योंकि कल रात मेरी मां का इंतकाल हो गया है। बड़े अफसोस की बात है, रो रहा है बेचारा। जैसे इसको ये खबर मालूम होगी, क्या करेगा, ये सर पीटता रह जाएगा, 8 दिन से खुशियां मना रहा था, बात तो काय की है, रोने की है। यही हाल, यही रवैया आज मुत्तकी परहेजगार मुसलमानों का कुरान के साथ है। हिदायत मिलेंगी, हिदायत मिलेंगी? कुरान तो अरबी जुबान में है,
और अल्लाह तआला सूरह यूसुफ सूरह नंबर 12 के अंदर कहता है कि हमने इस कुरान को अरबी जुबान में नाजिल किया अय अरब के वासियों, इसलिए ताकि तुम समझो। क्या बोला अल्लाह ने? अय अरब के वासियों, अय अरब के रहवासियों, ताकि तुम समझो। अल्लाह ताला अरब के लोगों को जिनकी जुबान, जिसकी जिनकी मदर टंग अरबी थी, अल्लाह उनको समझाने के लिए अरबी में नाजिल किया। कुरान कह रहा है ना सूरह यूसुफ सूरह नंबर 12 की सबसे पहली और दूसरी आयत में। मेरा सवाल है, फर्ज करो अल्लाह तआला कुरान मजीद को अगर चाइना में नाजिल करता तो कौन सी जुबान में नाजिल करता? मकसद क्या है अल्लाह का किताब नाजिल करने का? मकसद क्या है? समझाना। अगर चाइना में नाजिल करता, कसम खुदा की बोल रहा हूं, कोई आलिम कोई मुफ्ती फतवा नहीं दे सकता इस बात पर। चाइना में नाजिल करता क्योंकि किताब नाजिल करने का मकसद अल्लाह का समझाना है। क्या है? समझाना है। अब अरबी जुबान हमारे पास आ गई, अब हमारा काम है उस किताब को पढ़ना, समझना, आलिमों के गाइडेंस में, आलिमों की तरबियत में, आलिमों की रहबरी में, आलिम को लेकर हम पढ़ेंगे, समझेंगे, जो जुबान हमको आती उसमें पढ़ेंगे और समझेंगे। अगर हमने ये काम नहीं किया तो कुरान हमारी रहबरी नहीं कर सकता, कुरान हमारी रहबरी नहीं कर सकता। बहरहाल ये चंद बातें थी सूरह बकरा की आयत नंबर 1 और 2 के जिमन में। अल्लाह से दुआ करता हूँ अल्लाह ताला हमें कुरान मजीद को सही समझने, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी को और आदि मुबारक को सही समझने, इस्लाम को सही समझने की अल्लाह में तौफीक अता फरमाए। ऐ अल्लाह कुरान मजीद की बरकत से, अहादीस मुबारका की बरकत से, इस्लाम की बरकत से अल्लाह हमारे दिलों की गुमराही को दूर कर, हमारे दिलों की गंदगियों को तेरे हिदायत के पानी से, हिदायत की बारिश से इसको धो डाल और हमें हिदायत दे, हम पर रहम फरमा। वाखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। إن الحمد لله رب العالمين نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم شر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أو كما قال عليه الصلاة والتسليم بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا بالآيات وذكر الحكيم إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف ورب حليم। अल्लाह अकबर।